नमस्कार मित्रों, आज का मेरा विषय घुटनों में चिकनाई कम होना वे आवाज़ आना। फार्मूला है, आप देखिए, ढाक-गोंद 25, राल 50, पठार नीलोद 50, लाजवंती 10 ग्राम, अश्वगंधा नागौरी 50 ग्राम। इन्हें कूट पीस करके चूरन बना लें। चूरन बना करके निया प्रातः रात्रि 2 से 3 ग्राम तक दूध से लो। और यदि आपको बनाने में परेशानी है तो उपरोक्त पते से आप हमसे बनवा सकते हैं, हमसे संपर्क करें बनवाने के लिए। इसी के साथ मैं अपनी मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।